बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं हाज़िर हुआ हूँ एक न्यू वीडियो के साथ। आज मैं मौजूद हूँ गांव में। जैसा कि आपको मालूम है, पंजाब में गंदम की कटाई का अमल ज़ोरों शोर से जारी है। जैसा कि आपको मालूम है, गंदम की कटाई का सीज़न आ चुका है। पंजाब में गंदम की कटाई शुरू हो चुकी है। गंदम किसानों को कैसे कटाई करनी है, गंदम को साफ़ किया जाता है, गंदम को कैसे सुखाया जाता है, बाल कैसे काटे जाते हैं, गंदम को सुखाने के लिए आग जलाना सबसे बेहतर है। गंदम कैसे बनाया जाता है, कैसे बनाया जाता है। सबसे पहले गंदम को पानी में गीला किया जाता है कोई आधे घंटे के लिए, फिर उसके बाद से बनाए जाते हैं। ये भाई साहब